हेलो दोस्तों, ये गाड़ी आई है हमारे पास स्विफ्ट डिज़ायर और कस्टमर का कंसेंट है कि ये हार्ड स्टार्टिंग है, लॉन्ग स्टार्टिंग है और क्या कहते हैं ईपीएस पावर स्टीयरिंग भी इसका काम नहीं कर रहा है। तो इसको स्टार्ट करके देखते हैं, पहले चलें। तो ये स्टार्ट हो तो गई है काफ़ी लंबा, और ये स्टीयरिंग भी काम नहीं कर रहा है इसका। तो इसको स्कैन करके देखते हैं। ये हमने अपना लॉन्च का स्कैनर ओपन कर लिया। एशियन के बाद मारुति में इंडियन ओके करते हैं। ये हमारा ब्लूटूथ कनेक्ट होता है। इसके बाद न्यू मेन्यू में ऑटोमेटिक सर्च ओके, ये आ गया है ओके। और हम ईसीएम को और ईपीएस को स्कैन करते हैं। ये स्कैन हो रही है हमारी। फॉल्ट आ गया इसमें भी और इसमें भी। इसमें 2 फॉल्ट है। ये चेक करते हैं क्या फॉल्ट आए हैं। तो ये फॉल्ट है हमारी। तो केम शाफ्ट पोजीशन सेंसर ए सर्किट P0335 ये करंट में DTC है। और ईपीएस में भी चेक करते हैं इसको। ईपीएस में भी करंट है 1162। इनवैलिड डाटा फ्रॉम इंजन स्पीड। तो हम इसके एंटर करते हैं। इसमें ईसीएम में एंटर करने के बाद हम रीड करते हैं। रीड में हमारे पास ये आ रहा है। बैक जाते हैं और हम एक बार इसका सिलेक्ट ऑल कर लेते हैं, ओके करते हैं। तो दोस्तों आप देखना, इसमें इंजन स्पीड हमारी 0 शो कर रहा है और गाड़ी हमारी स्टार्ट है। एक्सीलेरेट कर रहा हूँ ये, लेकिन गाड़ी हमारी इंजन स्पीड नहीं दिखा रहे। और ऐसे ही हम ईपीएस में इसको एंटर करते हैं। ईपीएस में भी देखते हैं, रीड डाटा स्ट्रीम में सिलेक्ट ऑल ओके। देखिए इंजन स्पीड यहाँ पर भी हमारी 0 दिखा रहा है। तो कस्टमर ने बताया कि उसने इंजन को वॉश करवा दिया था, उसके बाद ये फॉल्ट आया। तो अब देखते हैं आगे क्या है इसमें फॉल्ट आगे। तो हमने वायरिंग को चेक करने के बाद देखा कि हमारी ईसीएम में फॉल्ट है। तो हमने ईसीएम को टेबल पे लाए हैं और चेक करते हैं कि इसमें कहाँ फॉल्ट। ये ओपन किया हमने। ओपन करने के बाद इसको चेक करेंगे अपने मल्टीमीटर से। किसमें कहाँ फॉल्ट है। तो हमें इसमें फॉल्ट मिल चुका है, हम इसको रिपेयर कर रहे हैं। आगे देखते हैं। तो हमारा ईसीएम रिपेयर हो गया है ये। और इसके बाद आपको फिट करने से पहले आपको ऐसे बॉन्ड से इसको चारों तरफ से इसको सील करना पड़ेगा, जिससे वापस पानी ना जाए इसके अंदर। कभी वॉश कराते हैं तो पानी नहीं जाए।
तो हमने इसको पैक कर दिया। अब इसको गाड़ी में इंस्टॉल करते हैं और देखते हैं कि हमारा फॉल्ट दूर हुआ कि नहीं। चलिए, तो ये हमने इंस्टॉल कर दिया गाड़ी में। अब देखते हैं आगे क्या। तो हमारी हाफ सेल्फ स्टार्ट हो गई है और ईपीएस की भी लाइट चली गई, स्टीयरिंग भी स्मूथ वर्क कर रहा है। और ये चेक लाइट आ रही है, इसको चेक करते हैं कि किस चीज़ का है स्कैनर पे। ये 2 फुल दिखा रहा है, लेकिन ये देखिए दोनों हिस्ट्री हो गए, ये हिस्ट्री में हो गए। और एंटर करते हैं, ओके करते हैं और क्लियर करते हैं इसको, यस करते हैं, ओके करते हैं, रीड होल्ड नो टीटीसी। तो हमारा ये काम सक्सेस हो गया। और हम ईपीएस में भी एक बार इसको देख लेते हैं क्या फॉल्ट है। ये देखिए, ये भी हिस्ट्री हो गया, हिस्ट्री आ गई है। तो इसको भी एंटर करते हैं, ओके करते हैं, क्लियर करते हैं, यस क्लियर हो गया, रीड करते हैं, नो टीटीसी। ये ईपीएस में है, देखिए ईपीएस में नो टीटीसी। और ये हमारे ग्रीन हो गए, ओके, नॉर्मल कंडीशन हो गई है ये। और हमारी चेक लाइट भी जा चुकी है। और आपको एक चीज़ और दिखा देते हैं। ये ईपीएस में गए, ये एंटर करा, ओके करा और रीड डाटा में गई, अब आप इंजन स्पीड यहाँ देख सकते हैं कितनी आ रही है। देखिए, जो पहले 0 थी अब बिल्कुल एक्यूरेट हो गई। तो थैंक्स टू वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल EEMS टेक्नोलॉजी। प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। थैंक यू।